आप कैसे हो। आज हमारे यहाँ पे ना बारिश हुई थी तो बड़ा ठंडा मौसम हो रहा है। तो मैं बाहर बैठे हुए थे तो क्या देखा हमने, वहाँ एक बैठे बैठे देख रहे थे, इतना लंबा सांप निकला। और बस पूछो मत, क्योंकि ठंडे मौसम में सांप निकलते ही हैं, आपको तो पता है। तो इसलिए मैं फिर इस नाली में से बहुत लंबा सांप निकला था इसमें से, और ऐसे ही इधर चला गया सांप। बहुत ही लंबा सांप था। देखो देखो देखो, इसमें अंदर, इसमें था, इसमें कितनी नाली में पानी भरा हुआ है, कीचड़ भरी हुई है। देखो यहाँ से निकला था, बहुत लंबा था। अरे देखो डॉगी किसका है। अरे डॉगी हमारा भाई, डॉगी भी देख रहा है ना, उसे पता है यहाँ से निकला था। काला कोबरा काला खा जाए उधर चला गया वो, पता नहीं क्यों यहाँ से दिखाई नहीं। हमने इसमें अंदर गया, फिर पता नहीं इधर चला गया, कहीं तो गया है वो। बहुत लंबा कोबरा था वो, कोबरा किंग कोबरा था वो किंग कोबरा। ये डॉगी भी ना किसी को नहीं निकलने देता है। गाय भैंस सबको खाने लगता है, इसलिए हम पे इतना कर दिया, हम गरीब बन गए। देखो ये भैंस आई है, इस पे डॉगी बहुत भौंक रहा है। अरे रुक जा भाई। अब आखिरी लाइन बोल कर कितनी बन गई। हाथ उठा के। हेलो गाइस, राधे राधे। ये मेरी माँ जी है और ये मैं हूँ, और यहाँ पे अभी सीटू निकला ओ सामने। मैं यहाँ सांप दिखाने आई थी और ये मजाक उड़ा रहे हैं। देखो पता नहीं क्या है इनको, बड़ा मस्त है। राधे राधे। अरे वाह, बहुत सुंदर लग रही है तो। ठीक है, देखो भाई ऐसा यहाँ नज़ारा है थोड़ा, क्योंकि यहाँ ना पानी भरा हुआ है ना, इसकी वजह से बहुत सारे कीड़े कांटे डोलते ही रहते हैं सांप सपोले। एक दिन से हम वहीं आई थी। कितने अच्छे यही सिखाते हैं, ऐसी ऐसी बातें। क्या करूँ, मानते ही नहीं है। अंदर भूत बन के घूमती है सारे घर में। देखो देखो देखो। सही है सही है। ओ शाबाश, कितनी प्यारी शक्ल है। इसे शर्म लग रही थी ना, इसलिए बोल लो। ये देखो, धोया ही धोया ही मुँह देखो, अब देख कितनी सुंदर लग रही है। मुँह धो के आई है। अरे बच्चे तो यार कमाल है। देखो ये बच्चे, देखो देखो, ये छोटे वाला है ना, ये बच्चा, ये पोता लगता है मेरा, इसलिए ज़्यादा ही कुछ दादी को परेशान कर रहा है।